Sankalp, the taste of India, offers a complete range of instant mixes and frozen food products. Let's make green peas curry with Sankalp saffron gravy. Saffron gravy में पानी मिलाकर 10 मिनट बॉईल किया। पैन में तेल गरम करके बारीक कटे हुए प्याज को हल्का तला। अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर चलाया। कटे हुए टमाटर डालकर पकाया। सैफरन ग्रेवी डाला। ग्रीन पीस, नमक और गरम मसाला मिलाकर 5 मिनट पकाया। क्रीम और बटर डाला। क्रीम और धनिये से सजाया। तैयार है स्वादिष्ट ग्रीन पीस करी।